तो गाइस आज हम उड़ाने वाले हैं हेलीकॉप्टर घर के अंदर। चलो। बट ये कुनाली के लिए नहीं है, 14+ है। चलो मैं 14 साल का तो नहीं हूँ, लेकिन 14 साल वाला दिमाग है। अच्छा चलो गाइस अब ट्राई करते हैं उड़ाने का। भाई पीछे हो जा कर सकते हो तुम, लेकिन 1 सेकंड थोड़ा ऊपर कर। अरे आगे नहीं, मेरे पास नहीं, मेरे उड़ गया नहीं। ओ भाई अब तार है वहां पे, बस हवा निकल गई। आराम से उतारियो, आराम से उतारियो, आराम से उतारियो। अब मंदिर के ऊपर क्या, पेड़ के ऊपर है मेरे ख्याल से वहां पे। अरे वो कौवा आ गया।